चलिए ट्रेन जोड़े। शुरू करें। बहुत अच्छा, स्टेशन काम कर रहा है। अब जादूगर यात्रा पर जा सकते हैं। हमने रेल मार्ग ठीक कर दिया है और ट्रेन स्टेशन की मरम्मत कर दी है। यात्री सफर के लिए रवाना होने के लिए तैयार हैं। चलिए आगे बढ़ें। यात्रियों ने अपनी सीट ले ली है। ट्रेन आगे बढ़ सकती है। ग्रेडर जोड़े। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। चलिए ग्रेडर में ईंधन भरें। पंप दबाएं। बस इतना ही। ये रेल रोड बिछाने के लिए जमीन समतल करें। हमें ग्रेडर को धोने की जरूरत है।
तैयार। खोलने की जरूरत है। हो गया। अब चलिए डंप ट्रक में सामग्रियां भरें। अच्छा काम करते रहिए। रेल बिछाने के लिए तटबंध तैयार करें। चलिए डंप ट्रक की दरार को वेल्ड करें। बहुत अच्छा। चलिए वेंडिंग सीवन को ग्राइंड करें। हमने कर दिखाया। दाग को रंगने के लिए बादल के समान रंग चुनें। रुकिए नहीं। मशीन जोड़े। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। और अब हमें ट्रैक लेइंग मशीन में ईंधन भरने की जरूरत है। पंप दबाएं। बस इतना ही। रेल और स्लीपर बिछाएं। चलिए ट्रैक लेइंग मशीन को धोएं। हमने कर दिखाया। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। अब चलिए ड्रेजिन पर रोड साइन भरें। हो गया। ट्रैफिक लाइट और रेलवे साइन लगाएं। हमें ड्रेजिन को धोने की जरूरत है। हुर्रे!